जय हिंद मित्रों, मैं रविंदर कुमार लेके आया हूं आपके लिए नई वीडियो। देखिए, आप लोग देख सकते हैं जितने दिव्यांग लोग हैं, ब्लाइंड हैं, उनके लिए ये कीबोर्ड में टाइपिंग कैसे करना है, कौन सी उंगली कहां पर सेट करना है, इसमें आपको मैं बताऊंगा। टाइपिंग करने के क्या क्या तरीके, क्या ट्रिप्स हैं। ये देख सकते हैं, ये आपका कीबोर्ड रहेगा। कोई सा भी, किसी भी कंपनी का आप कीबोर्ड ले लेंगे। ये कीबोर्ड आपको दिख रहा होगा, ये एक लोकल कंपनी का, आप लोग ब्रांड भी ले सकते हैं। मैं ऐसे आपके लिए दिखाने के लिए वीडियो बना रहा हूं, ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए इसमें कौन सी उंगली कहां पर रखनी है, किस बटन में रखनी है। चलिए आपको मैं बता देता हूं। जैसे कि ये हमारा कीबोर्ड है। कीबोर्ड में एक आपका यहाँ पर, ये अच्छे से आपको दिखना चाहिए। जैसे ये कीबोर्ड आपका दिख रहा है, यहाँ पर आपका टैब बटन है। टैब टैब के बगल से आपका QWERTY। जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ इस लाइन में क्या क्या होता है। UIOP, इतने अक्षर होते हैं टैब की बगल वाली लाइन में, राइट साइड को। अब उसकी सेकेंड लाइन में आप आ जाइए। इस ये यहाँ पे सेकेंड लाइन पे आपको मिलेगा ASDFGHJKL, ये रो आपको मिलेंगी। फिर उसके नीचे वाली लाइन में ZXCVBNM, सेमीकोलन L के बगल में रहेगा, फिर स्पेस रहेगा। तो आपको जो उंगली रखनी है, पहले बीच वाली रो में रखनी, जहां से ए शुरू होता है। राइट हैंड की जो उंगली रहेगी, वो जो सबसे छोटी उंगली रहेगी आपको रखनी है ए में, फिर उसके बगल वाली एस में, उससे बगल वाली डी में, फिर उससे बगल वाली एफ में। ये चार उंगली आपकी हो गई। और अंगूठा आपका हमेशा स्पेस में रहना चाहिए, स्पेस में। फिर GH आपको छोड़ देना है। फिर आपको जे में लेफ्ट राइट हैंड वाली जो उंगली होगी, वो लेफ्ट का मैंने आपको बता दिया। राइट हैंड वाली जो उंगली होगी आपकी, वो अंगूठे की बगल वाली जो उंगली है, वो आपकी होगी जे में, और उसके बगल वाली के में, फिर उसके बगल वाली एल में, फिर जो सबसे छोटी उंगली है वो सेमी कॉलन में एल के बगल में होता है। लेफ्ट हैंड वाली आपको बता रहा हूं मैं फिर से, ASDF, और जो थंब रहेगा वो रहेगा स्पेस में। फिर GH छोड़ देना है, राइट हैंड वाली उंगली, JKL सेमीकोलन, और ये भी थंब आपका स्पेस में रहेगा। पहले आपको हमेशा टाइपिंग करते समय याद करना है ये बटन। पहले आपको जो प्रैक्टिस करनी है, सिर्फ बीच वाली लाइन से ही करनी है, जहां पे आपका ASDFGHJKL सेमीकोलन, इतना आपको रीड करना है। कम से कम 8-10 बार, हो सके तो 2-3 घंटे आप इसको रीड करें। जब अच्छे से याद हो जाए, इनमें आपको उंगली भी चलाते रहना है। जैसे मान लीजिए लेफ्ट हैंड में हमारे ASDF है और स्पेस है, तो पहले हम ए दबाएंगे, फिर स्पेस देंगे और बोलते जाएंगे ए स्पेस, फिर बी स्पेस, उंगली वही चलनी चाहिए जो बटन में है, और फिर डी स्पेस, एफ स्पेस, फिर जो बीच में आपके GH छूटे हुए हैं, इनमें आपको क्या करना है। जैसे हमारा लेफ्ट हैंड वाले के बगल में जो बड़ी उंगली रहेगी एफ में, उसके बगल में रहेगा जी, तो उससे वही काम करना है।
उसी उंगली से जी भी आप प्रेस करेंगे, जी को, फिर स्पेस देंगे। फिर राइट हैंड वाली जो आपकी उंगलियां हैं, जो जे और के एल सेमी में है, तो जो जे में है वो एच को भी प्रेस करेगी और जे को भी प्रेस करेगी। फिर देन स्पेस, हर वर्ड के बाद आपको स्पेस देना है। फिर के स्पेस एल स्पेस सेमी कॉलन जहां पे लगेगा वहां आप लगा सकते हैं। फिर जब पूरी ये लाइन आपकी रीड हो जाएगी तो फिर आप अप में जाएंगे। अप, ऊपर की तरफ वाली जो बटने हैं उनको आप सीखेंगे। उनको किस प्रकार से सीखेंगे? जो लेफ्ट हैंड वाला आपका हैंड है, उसकी जो उंगली है, सबसे छोटी वाली उंगली जो ए पे है, उसके जस्ट ऊपर क्यू होता है, क्यू होता है। और जो आपकी उंगली एस में है वो उसके ऊपर होता है डब्लू। फिर जो आपकी उंगली डी में है उसके ऊपर होता है ई। फिर जो आपकी उंगली एफ में है उसके ऊपर होता है आर। जो फिर आपकी एफ वाली उंगली है जो लेफ्ट हैंड की, उसी से आप टी को प्रेस करेंगे, टी को भी उसी से करेंगे। और फिर जी, जी, जी के ऊपर टी है, मगर आपको लेफ्ट हैंड की बड़ी वाली उंगली से ही टी को प्रेस करना है। फिर राइट हैंड वाली उंगली पे आ जाइए। राइट हैंड से आपको जो जे के बगल में एच है उसके ऊपर होता है वाई, और जे के ऊपर होता है यू, के ऊपर होता है आई, और एल के ऊपर होता है ओ, और सेमी के ऊपर होता है पी। तो ये आपके ऊपर वाली लाइन है। और उंगलियों का मैंने बता दिया किस उंगली से कौन सी बटन आपको प्रेस करनी है। फिर इसी तरह जब ये दो लाइनें आपकी एकदम करेक्ट हो जाएंगी, रीड हो जाएंगी, अच्छे से आपका उंगली इनमें चलने लगे, पहले तो आपको बीच में ही अभ्यास करना है फुल्ली किस प्रकार से। अब बटन प्रेस करके स्पेस करके बोलते भी जाना है हमने क्या दबाया, तो इससे क्या होगा, आपको अभ्यास ज्यादा बढ़ेगा। तो देखिए, अब नीचे वाली उंगली के लिए बताते हैं। जो नीचे वाली लाइन है, स्पेस के ऊपर वाली लाइन, देखिए इनमें जो क्यू वाली लाइन है इसको अपर लाइन बोलते हैं, जो ए वाली लाइन है इसको मिडल लाइन बोलते हैं, जो जेड वाली लाइन है इसको लोअर बोलते हैं। फिर जस्ट उसके नीचे आपका स्पेस बटन होता है। टाइपिंग के लिए आपको ये बहुत महत्वपूर्ण है जानना कि कौन सी लाइन को क्या कहते हैं, ठीक है। फिर आपका जो लेफ्ट हैंड वाला उंगली है जो ए में रखे हैं उसके जस्ट नीचे हल्का सा तिरछा करके नीचे आपको मिलेगा जेड। ये जो लंबी सी बटन है जेड के बगल में, ये शिफ्ट की बटन है। और जो ए के बगल में कैप्स लॉक, ये कैप्स लॉक की बटन है, इसको आपको नहीं करना है। जैसे आपको बड़े शब्द, बड़े ABCD में लिखना है तब कैप्स लॉक ऑन करना होगा, बाकी इसका कोई काम नहीं है। और ये देख सकते ए के नीचे जेड, एस के नीचे एक्स, और डी के नीचे सी, एफ के नीचे वी, और जी के नीचे बी, और एच के नीचे वी, और जे के नीचे एन, और के नीचे एम, फिर डॉट है। इस तरह से आप लोग अपनी ये कीबोर्ड की सारी बटनों को याद कर सकते हैं। अगर आपको कोई समस्या हो रही है तो ये आपको मुझसे आप पूछ सकते हैं कौन सी बटन कहाँ पर है, कैसे हमें टाइपिंग करना है, कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं। इस सेम कीबोर्ड, हर कीबोर्ड इसी प्रकार के होते हैं, कोई चेंज नहीं होता है। आप किसी भी कंपनी का कीबोर्ड ले लीजिए, आपको सेम इसी प्रकार के कीबोर्ड मिलेंगे, इसी तरह बटन मिलेंगी, और सेम आपका कीबोर्ड रहने वाले हैं। किसी भी कंपनी के आप कीबोर्ड यूज करिए, और टाइपिंग सीख करके अच्छी से अच्छी वैकेंसियां आती हैं। हर वैकेंसी में आजकल
टाइपिंग मांगा जा रहा है। तो टाइपिंग सीखना बहुत ही जरूरी हो गया है आज की डेट में। तो इसलिए मैं आपको इसका सारा डिटेल बता दिया कि टाइपिंग कैसे करना है, कैसे उंगली सेट करनी है। तो आप लोग अच्छे से अपना प्रैक्टिस करें, और कोई समस्या आती है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। दिव्यांग साइबर कैफे में आप सभी लोग जुड़े हैं, तो आप वहां से हमसे संपर्क करिए, और जो अधिक जानकारी चाहिए आपको तो वो हमसे आप पूछ सकते हैं, क्योंकि आप लोगों के लिए ही हम वीडियो बनाते हैं। हमारा मकसद है कि दिव्यांगजन जागरूक हों, और जितने ब्लाइंड भाई बहन हैं सब लोग जागरूक हों और अपने अपने लक्ष्य को प्राप्त करें टाइपिंग सीख करके। क्योंकि अधिकतर अब हर वैकेंसी में टाइपिंग कंपलसरी कर दिया है। अब ग्रुप डी की भी वैकेंसी धीरे धीरे खत्म हो रही है, तो आपको हर वैकेंसी के लिए टाइपिंग अनिवार्य कर दिया जाएगा आने वाले समय में। तो इसलिए आप लोग टाइपिंग पे अवश्य ध्यान दें। मेन पॉइंट आज का यही था कि टाइपिंग कैसे सीखें, उंगली कैसे सेट करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।